आप भी लहसुन का टॉनिक बनाकर पिएंगे तो छाती में जमी बलगम, सूखी खांसी और खांसी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। चाहे छोटे बच्चे को हो, चाहे बड़े बच्चों को, चाहे किसी भी बड़े आदमी को। इसके लिए आपने क्या करना, आपने 5-7 लहसुन लेने हैं, उसमें आपने 2 चम्मच सौंफ के ऐड करने हैं और उसमें आपने कुछ गुड़ को भी ऐड करना है। इसके बाद आपने इसको 5-7 मिनट तक अच्छी तरह से उबालना है। उसके बाद आपने इसमें तेज पत्ता, 2 लौंग, 2 इलायची और 2 अदरक के टुकड़े आपने इसमें ऐड करने हैं और ये एक ऐसा टॉनिक बन जाएगा जिसको यूज करने से आपकी छाती की बलगम और सूखी खांसी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। थैंक यू। अगर ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हो तो मुझे फॉलो करें और वीडियो को लाइक कर दें। थैंक यू।